आधुनिक बिहार के आधुनिक इंजीनियरों द्वारा बनाया गया ये बस स्टैंड है, जो कि आप देख सकते हैं। वो रोड है, उस तरफ मेन हाईवे गया है और यहाँ पे रोड से 3 फीट नीचे ये बस स्टैंड है। अगर रोड पे कोई पेशाब भी करता है तो पेशाब का पानी बस स्टैंड में गिरेगा। यहाँ की समस्या इतना बुरा है कि आपको सुनने में शायद ख़राब लगे। आपको बता दें कि ये बस स्टैंड 6 बजे शाम के बाद बस स्टैंड नहीं भूत स्टैंड बन जाता है, क्योंकि यहाँ के लोग बोल रहे हैं कि 6 बजे शाम के बाद यहाँ नहीं कोई लाइट है और ना ही कोई बैठने का व्यवस्था है। यहाँ की स्थिति देख सकते हैं, इतना कचरा है जैसे कि यहाँ पर लोगों का साफ तौर पर यही कहना है कि ये बस स्टैंड नहीं भूत स्टैंड है। दिन में तो किसी तरह लोग यहाँ काम कर लेते हैं, लेकिन जिस तरह जैसे ही शाम होता है यहाँ पे एक लोग भी दिखाई नहीं देते हैं और ना ही यहाँ पे कोई बॉल बत्ती है, कुछ भी नहीं है। अगर बाथरूम की बात करें तो बाथरूम में इंसान 1 सेकेंड जाके 1 सेकेंड भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इतना गंदगी है चारों तरफ, आप देख सकते हैं। और नाला भी इस तरह बनाया जाता है यहाँ पे कि यहाँ जो बस स्टैंड है, बस स्टैंड का पानी वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाता है। मतलब ये पूरा बस स्टैंड मतलब गंदगी का वाटर पार्क बना हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितने भी स्थानीय लोग हैं, जितने भी स्थानीय दुकानदार हैं, इनका क्या कहना है, हम इनसे बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका? मेरा नाम मोहम्मद मिस्टर आलम हुआ। अच्छा, क्या कुछ समस्या है, खुल के बोलिए। समस्या यही है कि हम लोग 35 बरस से मर रहे हैं, सिर्फ किराया देने का काम कर रहे हैं। आज तक एक ठो ईटा इसमें जो लगाया है कलेक्टर साहब इनके सिन्हा, उसके बाद इसको कोई ताका नहीं आज तक। हम लोग सिर्फ गरीब आदमी मर रहे हैं इसमें। ये जो बिहार सिर्फ स्मार्ट सिटी हो गया है, स्मार्ट सिटी होने के बावजूद भी बिहार सिर्फ बस स्टैंड का ये हाल है कि यहाँ पे एक बॉल एक बत्ती नहीं है और यहाँ पे चलने और बैठने का कोई जगह नहीं है। तो क्या यह स्मार्ट सिटी है? कोई स्मार्ट सिटी नहीं है यहाँ तो। मेरी माँ बहन एक ठो बच्चा लेकर के चढ़ नहीं सकती है सुरक्षित से। ये हालात स्टैंड का है, आकर के देखा जाए इसका क्या स्थिति है। दुकान में पानी घुस जाएगा। हाँ, क्या बोल रहे हैं? 10 मिनट बारिश अगर होगा ना, 15 मिनट बढ़िया से पूरा दुकान में पानी घुस जाएगा, अंदर हिल जाता है, बाहर टेवना से ऊपर पानी हो जाएगा। अच्छा, ये बताइए कि यहाँ पे मतलब इतना प्रॉब्लम हो रहा है तो इसके लिए आप लोग क्या कुछ कर रहे हैं? ये कैसे बनेगा? आप लोग एक यूनियन क्यों नहीं तैयार करते? लोग को बोलता है कि छोड़ के चल जाए, जाओ जाना जाओ जहाँ। कहाँ छोड़ के जाइएगा? यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो कहाँ छोड़ के जाएंगे? यही आश्वासन मिलता है कि जहाँ जाना है जाओ। कि जाइए, किराया दीजिए नहीं तो जाइए छोड़ करके। ये हालात है सर, आकर के आइए सर। अच्छा, आप देख सकते हैं कि मतलब ये बारिश तकरीबन 7 दिन पहले का है और 7 दिन पहले का ये हाल है कि यहाँ पर इतना कचरा है, इतना बारिश का पानी जमा हुआ है। और जैसा कि अगर अभी बारिश हो जाए तो ये पूरा बस स्टैंड मतलब जल मंदिर की तरह दिखता है। आप देख सकते हैं बहुत सा जगह पे क्षतिग्रस्त इलाका है, जहाँ पे कुछ लोग जो बस चालक होते हैं या फिर जो भी गाड़ी घोड़ा चलाते हैं, यहाँ पे मतलब ईंट दे के और किसी तरह काम कर रहे हैं। लेकिन स्थानीय लोग का साफ तौर पर कहना है कि यहाँ विकास और प्रगति का कार्य कुछ भी नहीं हो रहा है। जो यहाँ के विधायक हैं, नेता हैं, जो भी हैं, वो बोलते होंगे, यहाँ के लोग बोले भी हैं कि आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए, वोट दीजिए, हम यहाँ विकास की गंगा बहाएंगे। और विकास का गंगा ऐसे बहा दिए हैं कि लोग यहाँ डूबने को मजबूर हो गए हैं। 28 लाख का बना है पेशाब खाना पे खाना, आप बैठ करके पेशाब कर लीजिए तो। और बताइए, 28 लाख सरकार पास किया, आप पेशाब करने के लायक नहीं है सर। और शुरू से जानते था कि नहीं, शुरू से जानते था कि नहीं खुला ताला। ये हालात है यहाँ के बच्चे। 35 बरस से सिर्फ मरने का काम दुकानदार और गाड़ी वाले सब यहाँ पर कर रहे हैं सर। अच्छा, तो हम दिखावे करें बाथरूम। अच्छा, बाथरूम का तो ये स्थिति है, बाथरूम तो किसी तरह इंसान एडजस्ट कर सकता है, लेकिन बताइए यहाँ बैठने का, खड़ा होने का जगह नहीं है। तो ये बस स्टैंड है क्या? ये क्या इसको बोलिएगा? ये 35 बरस से बस स्टैंड है, क्या ये बना हुए है? ये शहर का बस स्टैंड का ये हालात है। बहुत शर्म। अरे 1 साल का रुपया बहुत काफी है। बहुत शर्म। अरे 1 साल का जो रुपया जो आता है सोगरा का, वो भी लगा दे तो कम से कम बहुत हो जाएगा। इस साल तो लगता है ऐसा बरसात 1 हफ्ता पानी 2 दिन पानी पड़ जाएगा तो लगता है ऐसा कि यहाँ मछली इसको यहाँ पर देने पड़ेगा। तो छोटा मछली तो बड़ा मछली हो जाएगा। अरे हम तो सोचते हैं ठेकेदार को, सोगरा स्टेट वाले को हम लोग सोचते हैं कि कम से कम बारिश आ जाए तो 5-6 हजार मछली इसमें स्टैंड में छोड़ दे, कम से कम दुकानदार और गाड़ी वाला भी मिलके खाए, उसको भी नहीं देता। तो यह बस स्टैंड थोड़ी रहेगा तो मछली पालन हो जाएगा। मछली पालन कम से कम सर लग्गी लेके तो मछली मारेंगे, बाल बच्चों को पालेंगे। इससे क्या मिल रहा है? दुकानदार तो भूखले जाते, पानी पड़ता है तो रोड पर जाते हैं। तो ये स्मार्ट सिटी में मछली पालिएगा फिर क्या कीजिएगा? यहाँ के सरकारें नहीं देखा तो मछली पाले या शौचालय बनवावे। 35 बरस से 35 बरस हो गया तब जब सरकार देखे नहीं रहे सर, तो हम लोग क्या कर सकते हैं? हम लोग कैसे बेचता? भुट्टा वाली सब देखिए, ये सब कहाँ जाता बेचे? गरीब गुरबा
मतलब साफ तौर पर यही कहना है कि यहाँ पे विकास के नाम पर लोगों को मूर्ख बनाया जा रहा है, ठगी कर रहे हैं। और किराया जो घटता है सोगरा को कोई पर्व में तो आ जाएगा पूरे डिपार्ट कि कर्जा दीजिए, इतना दिन महीने का बाकी है, नहीं है तो दुकान खाली कीजिए जाएगा। सर पानी भर रहा है, ऐसा है, मुसीबत आता तो कल के जाइए बंद करके जाइए, अपना अपना में जगह छोड़िए। अरे 35 बरस से तारा लेते बंद करे दुकान, पैसा नहीं मिलता है तो तारा माल तो चल जाता है। सोगरा का स्टाफ लोग नहीं करता, सब दुकानदार पर जुल्म करता है। कब तक आप लोग जुम्म से देखिए बाथरूम गया बेचारा, खोल करके वापस आ गया। पूरा बाथरूम में ये भी है, पूरा एकदम गंदगी, पूरा बाथरूम कोई नहीं जाता है। अच्छा, तो ये बाथरूम बना किस लिए है फिर? बाथरूम बना यही कि सलाह स्टाफ लोग भी नहीं जात पता, बैठने का जगह नहीं है, सभी माँ बहन का इज्जत टेंडर उठा के देखा जाए। सर अभी सरकारी स्तर से बना है 28 लाख का। आइए हम आपको ये जो 28 लाख का बाथरूम है, ये बीमारी का घर है। 28 लाख का बाथरूम दिखाते हैं। और बाथरूम दिखाने का जगह देखिए कि ये जगह कैसे जाता है लोग यहाँ पे। आते हैं। ये देखिए, ये आधुनिक बिहार के आधुनिक इंजीनियरों द्वारा आधुनिक बनाया हुआ बस स्टैंड है। यहाँ पे यात्रियों के बैठने का मतलब बनाया गया था। अब देखिए, ये जो पिलर है ये तकरीबन 1 से 2 फीट नीचे मतलब ऊपर आ गया है। मतलब बस स्टैंड जो है, ये बैठने का जो जगह था वो नीचे धंस चुका है। अब बताइए, यहाँ का इतना व्यवस्था जर्जर हो चुका है और ये बस स्टैंड है। बस स्टैंड का अगर हम बात करें तो जैसा कि आप पिछला वीडियो में देखेंगे कि कितना यहाँ पे मतलब घटिया जगह है। और यहाँ पे लगातार लोग आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन सरकार को मतलब कान में आवाज़ नहीं जा रहा है। यहाँ पे स्थानीय लोग का साफ तौर पर यही कहना है कि हम यहाँ से लगातार आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं। अब बताइए, ये जो बैठने का जगह है कैसे बैठेगा? अगर सपोज डैट कोई महिला आ गया तो महिला इतना ऊपर कैसे बैठेगा? ये लोग तो लड़का हैं, सपोज डैट उछल के बैठे हैं, लेकिन महिला इतना ऊपर कैसे बैठेगा? और सबसे बड़ा ये बात है कि यहाँ पे एक भी लाइट नहीं है। अगर 7 बजे 6 बजे के बाद आप आइएगा तो यहाँ पे आपको भूत स्टैंड दिखाई देगा। अभी तो लोग भी दिखाई दे रहे हैं आपको, लेकिन 7 बजे के बाद यहाँ भूत दिखाई देता है। मतलब आप आइएगा तो यहाँ आपको लगेगा ही नहीं कि ये बस स्टैंड है, भूत स्टैंड लगता है। और दिन में भी यहाँ का नज़ारा देख सकते हैं, कितना गंदगी है और बैठने का भी बीमारी का घर है। बीच जो है यहाँ पे जो गाड़ी के मालिक है, ऑनर हैं, उनसे हम बात करते हैं। अच्छा सर, क्या नाम होगा आपका? हमारा नाम सचिंदर कुमार सिन्हा हुआ। क्या कुछ प्रॉब्लम है ये बस स्टैंड का, खुल के बताइए तो। प्रॉब्लम तो यही है कि लाइट के नाम पर देख रहे हैं कि अंधेरा रहता है। अच्छा। लैट्रिन में जो सफाई नहीं होता है। अच्छा। तो पानी हम व्यवस्था किए हैं तो पानी चल रहा है। हाँ, नहीं तो जो है। अच्छा, ये कैसा बस स्टैंड है? ना ही यहाँ पे ठहरने का जगह है, ना ही यहाँ पे बैठने का जगह है, और ना ही यहाँ पे अगर मतलब शौच करने का या फिर पानी पीने का कुछ भी व्यवस्था नहीं है। तो जैसा कि आपने देखा, यहाँ के लोग से हम तमाम लोगों से बात किया, स्थानीय दुकानदार जो भी थे, क्या कुछ प्रॉब्लम है उन्होंने खुल के बताया। तो बस लोगों से हमारा बस ये इतना ही अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इतना शेयर करें कि जो भ्रष्ट अधिकारी हैं, भ्रष्ट नेता हैं, वो जो सो रहे हैं उन तक आवाज़ पहुँच सके। तो इस रिपोर्ट में बस इतना ही। जय हिंद।